अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज अतिबा कराम। बच्चों की छाती जाम होना, उसमें रेशा होना, बलगम का इखराज ना होना और उनको खांसी होना, इन तमाम मसाइल में बच्चों की बहुत परेशानी होती है और माएँ उसमें उस हवाले से बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद होती हैं। तो उसके लिए बहुत अच्छा नुस्खा हकीम मोहम्मद हनीफ अराई फ्राम थर पार्कर सिंध से उन्होंने ये बच्चों का नुस्खा जो मुझे भेजा, तैयार शुदा भी भेजा और नुस्खा भी भेजा। तो मैंने उसको रिजल्ट लिया है, माशाल्लाह बहुत अच्छा उसका रिजल्ट आया है। तो आपकी खिदमत में मैं ये नुस्खा पेश कर रहा हूँ। रेवंद असारा 2 तोला, सुहागा बरियां 2 तोला, नमक मदार या नमक चरचट्टा यानी जिसको पुटकंडा भी कहते हैं, तो ये 1-1 तोला और नौशादर 1 तोला। ये 4 चीज़ें हो गई हैं। नमक मदार या नमक चरचट्टा में से दोनों में से कोई एक चीज़ डालें, दोनों भी डाल सकते हैं 1-1 तोला करके। तो जब ये दवाई आपकी तैयार हो जाए तो आगे जो है इसकी मिकदार खुराक जो है वो 3 से 4 चावल इसकी मिकदार खुराक है। तो सुबह शाम दें और बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए, ये शीर ख्वार बच्चों के लिए इसकी मिकदार खुराक है। थोड़े बच्चे बड़े हों तो आप उनको 1 रत्ती तक भी दे सकते हैं। अब इसके साथ ही जो उन्होंने नुस्खा दूसरा भेजा वो है काली खांसी के लिए। ये या खुशक ऐसी खांसी जो किसी सूरत ख़त्म ना हो और बच्चा खांस खांस कर बेहाल हो गया हो, तो उसके लिए सुर्ख मिर्चें हस्बे ज़रूरत लेकर उनको जला लें और उनको जला लें। जलाने के बाद उनकी जो राख है वो पीस कर आप अपने पास महफूज कर लें और उसको शहद में मिलाकर चटाना है। ये काली खांसी का एक बड़ा बेहतरीन मुफ्त दवा से नुस्खा है। और अगर मर्ज़ की तकलीफ में शिद्दत हो या सुर्ख मिर्चों से मर्ज़ कवर ना हो रहा हो तो फिर उसमें नमक चरचटा भी मिला लें। राख में नमक चरचटा भी हस्बे बराबर वजन मिला लें। तो ये उसके बाद फिर शुरू करवाएं तकरीबन 1 रत्ती से आगे 2 रत्ती, जितनी उसकी उम्र है बच्चे की उसके मुताबिक, सुबह दोपहर शाम। तो दिन में 4 बार भी दे सकते हैं। तो इससे इंशाल्लाह ये जो बच्चों के ये मसाइल हैं, सीने के, फेफड़ों के, काली खांसी, छाती जाम होना वगैरह, ये इंशाल्लाह बिल अजीज़ बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे। इसी साथ इजाज़त, वस्सलाम।